very much difficult, or there must not be controversy in different planning. The usual scenario in polio is patient may be a male or female, around 20, 25 years old, or maybe less than that, having a limping gait. He walks with a limping gait involving one lower limb with somewhat flexion contracture at the hip joint, at the knee joint, and there are multiple options or multiple types of deformities of the ankle and the foot. It's usual scenario. जो गेट पैटर्न होता है जो एग्जाम में रखा जाता है आमतौर पे हैंड टू नी गेट रखा जाता है, ठीक है, हैंड टू नी गेट। अब सिंपल जो पोलियो की जो चीज है ना, इसमें सिंपल और सिंपल चीज इसमें प्लानिंग होती है कि आपने करना क्या। द प्लानिंग मस्ट नॉट बी अगेंस्ट द प्रिंसिपल्स ऑफ पोलियो सर्जरी, देयर आर सर्टेन प्रिंसिपल्स ऑफ पोलियो सर्जरी विच शुड नॉट बी वायलेटेड। अच्छा जी, पोलियो आपको सबको पता है इट्स अ पैरालिटिक डिसऑर्डर इन्वॉल्विंग the spinal cord, portion of the spinal cord, interior. It is the problem of the spinal cord, but still it is called a lower motor neuron type. Why? Anterior horn. Anterior horns are though the part of the spinal cord, but they are the system of the lower motor neuron. Anything above them, any tract traveling from the brain ending up to the anterior horn cells, they are upper motor, and anterior horn cells and beyond that are all lower motor neuron types. So it's a paralytic disorder, lower motor neuron type, because of the problem in the anterior horn cells of the spinal cord. Disease kaisi hoti hai? Orofacial disease, theek hai? Aur bachchon mein aamtaur pe hoti hai, initial days mein hoti hai, initial phases aapko saara ko pata hai, pehle high grade fever hota hai, उसके बाद एक फेज आती है जिसमें फीवर सेटल होना शुरू होता है, वीकनेस आ जाती है, वीकनेस पे परसिस्ट करती है टू वेरिएबल एक्सटेंट। कुछ लोग बिल्कुल ठीक हो जाते हैं, कुछ लोग बिल्कुल ठीक नहीं होते, कुछ लोग इन बिटवीन रहते हैं, ठीक है। ये तो एक डिजीज प्रोसेस हो गया। नाउ द मेन थिंग इन पोलियो इज हिस्ट्री। हिस्ट्री हम हिस्ट्री में जिस तरह से हम बात कर रहे थे कि पोलियो की हिस्ट्री में बहुत हैपजर्ड हो जाती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारी चीज़ें बता सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें एक्स्ट्रा बता देते हैं, बहुत सारी चीज़ें बताते नहीं, तो हैपजर्ड हो जाती है, या अनड्यू इन्फॉर्मेशन पेरेंट्स दे रहे होते हैं। टाइफाइड बुखार कहते हैं, है ना, बच्चे में टाइफाइड बुखार हो जाती उस तो बाद, तो टाइफाइड इज बेसिकली पोलियो फीवर। तो इसकी हिस्ट्री में क्या पूछना है आपने, हिस्ट्री मैं एक आपको एक बच्चा दे रहा हूँ, इज अबाउट 13 ईयर्स मेल, ठीक है, और इसको 2 साल की उम्र है, लेट्स से 2.5 साल की उम्र पोलियो हुआ, और उसके बाद उसने चलना शुरू किया, अब वो चल रहा है हैंड टू नी गेट पैटर्न से। इसके हिस्ट्री में बताओ क्या सर, हिस्ट्री में जो सवाल पूछूंगा इससे, नहीं नहीं हिस्ट्री आपने बना ली, ठीक है, मेरे रेट कैसे, दिस इज द यंग बॉय ऑफ 13 इयर्स ऑफ एज who is presented with weakness of the right lower leg. He walks with the hand to knee gait. On inquiring from the patient, he told that his parents told that he was all right by the age of 2 years, and he had normal milestones by that time, and his vaccination was also complete till that time. And after that, he developed high-grade fever, which we took him to different hospitals, and they gave him some medicine. After a week or 10 days, the fever subsided, and but he was extremely painful during that time. Okay. And after some time, he started recovering, but we noticed that he was not moving his right lower limb. And before that he was walking, after that he had difficulty in walking. And we took him to different hospitals and with 2 different doctors, and they advised physiotherapy. And we gave him different medicines, but they did not work. We parents.
the parents said they gave him different medicine. Sure, very good, Shabash. And however, as the child started growing up, he started walking with difficulty, and eventually he started walking with a hand on the gate. Very good, Shabash. इसमें हम थोड़े से जुमले कट डाउन कर सकते हैं लाइक ये बच्चा मेरे पास आए तो मैं इसको ऐसे करूंगा माय पेशेंट 30 इयर्स ओल्ड पेन पेशेंट प्रेजेंटेड विद वीकनेस ऑफ द राइट डोमलिंग अलोंग विद द लिंपिंग गेट आफ्टर हैविंग हाई ग्रेड फीवर एट द एज ऑफ 2 सारे जुमले कट गए ठीक है इसी लेवल ऑल राइट ऑल राइट नहीं बोल रहा हूं जो उसने बताया था कि ये अंडर ग्रेजुएट के सेंटेंसेस हैं ऑल राइट नहीं बोल रहा मैं यूजुअल स्टेट ऑफ हेल्थ नहीं बोलना कुछ नहीं बोलना आपने ऐसे बोलना है कि हिस्ट्री ऑफ प्रेजेंट जो आपके प्रेजेंटिंग कंप्लेंट्स और हिस्ट्री ऑफ प्रेजेंट आपस में मर्ज हो जाए ठीक है सो 13 इयर्स ओल्ड मेल पेशेंट प्रेजेंटेड विद वीकनेस ऑफ द राइट लोअर लिंब अलोंग विद लिंपिंग लेग आफ्टर हैविंग हाई ग्रेड फीवर व्हेन द चाइल्ड वाज एट एज ऑफ 2.5 अकॉर्डिंग टू द पेरेंट्स ही हैड एट दैट टाइम हाई ग्रेड फीवर फॉर व्हिच ही गॉट मल्टीपल ट्रीटमेंट्स देन इट वाज नोटिस्ड that he was not moving the right lobe for which again they reported to the doctor and had multiple treatment but all in vain then he started moving the right lobe limb but with difficulty and the weakness somewhat persisted theek hai ab yahan pe khatam ab apni cheeze rule out kya karte hain ek aapne bilkul theek kaha aapne cheeze rule out kya karte hain history of vaccination hai adequate agar adequate there is adequate history of vaccination Therefore, there is inadequate history of vaccination. Dusra, the child was born normally, congenital normally. The child was born with normal vaginal delivery or at home, or, and he started walking at the normal age, then improved well, and ultimately had all this. So, aapne congenital ko rule out karna hai, aapne other neuromuscular ko rule out karna hai, like CP. Okay? Or, yeah. इसमें पॉजिटिव और एडिक्वेट पॉजिटिव और नेगेटिव पेरिनेटल पॉजिटिव और नेगेटिव पेरिनेटल सो एक पेरिनेटल हिस्ट्री टू रूल आउट सीपी एडिक्वेट इनएडिक्वेट वैक्सीनेशन हिस्ट्री एंड थर्ड इज कंजेनिटल एनोमली ये तीन चीजों को रूल आउट करते हैं तो आपने हिस्ट्री में ही दो तीनों पॉइंट्स को बता रहे हैं ठीक है अब एग्जामिनेशन पे ऑन एग्जामिनेशन हम जो प्रोटोकॉल आप लोगों ने अपना अपना बनाया होगा आप प्लीज़ उसी को स्टिक करें लेकिन जो चीज़ें मिस नहीं होनी चाहिए बेशक आप अपने प्रोटोकॉल स्टिक करें या हमने एक बुक बनाई है उसको स्टिक करें वॉट एवर लेकिन आइडिया ये है कि आपका अपना प्रोटोकॉल इस तरह सीक्वेंस में आपको रट्टा लग गया हो कि चीज़ें मिस ना हो मैं अगर देखूँगा तो मैं इसी क्वेश्चन को जब एग्जामिन करूँगा आई ऑलवेज स्टार्ट एग्जामिनेशन विद द गेट गेट पैड तो ये पेशेंट कैसे है द पेशेंट वॉक्स विद अ लिंपिंग गेट एंड द पैटर्न इज हैंड टू नी गेट ठीक है अब ये दिस इज नॉट एडिक्वेट आपने पैटर्न बता दिए ड्यूरिंग वॉकिंग ही पुट्स वेट ऑन द राइट नी एंड ड्यूरिंग द स्विंग फेज द फुट गोज इनटू वैलगस एंड एक्सटर्नल रोटेशन दिस इज व्हाट हैपेंस यूजुअली द फुट ये अपनी स्विंग फेज सो ही ड्यूरिंग द स्विंग फेज द फुट स्वेज लैटरली इन एक्सटर्नल रोटेशन and goes into valgus. During stance phase, he puts weight most of the time on the lateral aspect or the lateral border of the foot. Maybe heel on the ground or away the ground, up the ground. Okay, इसी stage पे बता रहे. During the stance phase, there is high medial arch, heel in varus, the forefoot valgus or varus. ठीक है remains in flexion ये आपका प्रॉपर एक्सप्लेनेशन ऑफ द गेट पैटर्न तो आपने बताना है कि स्विंग फेस क्या है पहले तो पैटर्न बता दो हैंड टू गेट क्या है फिर स्विंग फेस में क्या होता है स्टांस फेस में क्या होता है ठीक है ये आपकी गेट होगी फिर उसके बाद आप एग्जामिन करते हैं उसको खड़े होके ठीक है फ्रॉम द फ्रंट ठीक है फ्रॉम द बैक और जब फ्रॉम द बैक करते हो तो आपने पूरा ऊपर से देखना है उसके सर्वाइकल स्पाइन शोल्डर कैकुलोमर स्पाइन पेल्विस वेदर द पेल्विस इज टेंडेड और नॉट एंड इफ द पेशेंट इज एबल टू हैव अटेंडेड बाय टेस्ट टू बी टेस्टेड तो उसको भी टेस्ट करें इफ देयर इज पेल्विक प्रोबेबिलिटी आस्क हिम टू सिट ऑन द एज ऑफ कोच एंड सी वेदर द डिफॉर्मिटी परसिस्टेड एज फॉर पब्लिक इट इज कंसर्न
उसके बाद आपने लिटा देना है, लिटा के हाँ जी सर. नाउ व्हेन द पेशेंट इज स्टैंडिंग एंड इफ फॉर इंस्टेंस पेशेंट हैज अ लिम लेंथ डिस्क्रिपेंसी, आप इधर इधर सिर्फ ये बता सकते हो देयर इज एपरेंट शॉर्ट, देयर इज एपरेंट शॉर्ट. हाउ विल आई लिसन टू रेंडनबर्ग देन? रेंडनबर्ग हाउ विल आई सामने से या तो पीछे से? बैक से. But the limb length discrepancy is there, sir. क्यों बस? तो the pelvis will be tilted. I want to make the pelvis square. कैसे square कर सकते? सर वो कहते नहीं कि shoe नीचे रख दें या block नीचे रख दें. This is practically not possible. Not possible. Not so should I say that I cannot elicit Rendlesburg because of limb length discrepancy? Sometimes the patient the other limb is very weak. You cannot perform Rendlesburg. You cannot be made to stand comfortably without support. Or sometimes you need a chair or something else to make the patient supported on against that and ask him to lift one leg into the other leg. तो उस तरह भी कर सकते हैं, ठीक है? आपने सिर्फ रेंडनबर्ग आपने देखा पीछे से करें, ओके, अगर वो ग्लैस आ रहे नहीं खड़ा उस पर तो चेयर पे सपोर्ट करके उसको, ठीक है? तो इससे आप ये देखें पेल्विस उसकी ड्रिफ्ट डाउन करती है. इनका सर इसमें दो थ्योरीज थी, एक तो सर ये कि हम पेशेंट से पूछें कि क्या आप एक टांग पे खड़े हो सकते हैं, वो कहे मैं नहीं खड़ा हो सकता. नॉर्मल टांग पे तो खड़ा हो सकता है ना, दूसरी टांग पे नहीं खड़ा हो सकता तो उसको सपोर्ट करो, हाथ पकड़ लो. और फ्रंट से भी कर सकते हैं, नहीं कर सकते? अननाल के लिए उसका रिफ्लेक्शन टेस्ट है, वो एक मिनट के लिए, एक मिनट के लिए कंप्रेशन, दो मिनट तो इसी में निकलो. लेकिन हमने जो भी ना किए ना मेरे घर की सटाइल लगा के, ठीक है जी. उसके बाद आप ये कर लिए, फिर पेशेंट को लिटा दिया. अब लिटा के आपने लुक फिर मूव करना है. लुक में सबसे पहले आपने एटीट्यूड डिस्क्राइब करना है. नॉर्मली पेशेंट जिस तरह लेटता है उसमें लेटने के बाद आपने देखना है कि पेशेंट का एटीट्यूड क्या है. What is the position of the foot? What is the position of the knee? And what is the position of the hip? What did you describe to him? On lying down, the limb is apparent, apparently shortened, with extended rotation deformity at the hip, flexion in deformity at the knee, and the foot in valgus. ठीक है? There is high medial arch. ये सारी वो चीजें जो आपको नजर आ रही हैं. ठीक है? Look, feel के बाद आपने वो सारी चीजें look जो भी आपने range of movement वो सारी चीजें over करें. फील में क्या करना, टेंडरनेस देख ली और टेम्परेचर देख लिया, वो जो आपकी रूटीन चीज़ें. इसमें जो इम्पोर्टेंट है ना, जो हम सारी चीज़ें करते करते मिस कर देंगे और आखिर में हमारे पास टाइम नहीं रहेगा, वो है आपने मसल चार्टिंग पहले कर उसका मतलब. तो उसमें तो मिस हो गई, जब तक आपकी मसल चार्टिंग में आप कैसे उसको प्लान करोगे. तो मसल चार्टिंग जो है सबसे इम्पोर्टेंट, बाकी चीज़ें मिस होती भी रहें, मसल चार्टिंग मिस नहीं होनी चाहिए. ठीक है? मसल चार्टिंग, देन कंट्रैक्चर्स, एंड देन लेंथनिंग. ये तीन चीजें पोलियो की में. अच्छा, अब पोलियो में जब आता है वो कहते हैं कि आपने कैसे डायग्नोज कर लिया पोलियो. पोलियो के डिफरेंशिएटिंग पॉइंट्स आपको बताने चाहिए. एक सेंसरी लॉस भी होगा, एसिमेट्रिकल होगा और फ्लैसिड होगा. सेंसरी लॉस, लोअर मोटर न्यूरल लेजन और एसिमेट्रिकल, ये तीन पॉइंट्स हैं जिसके बेसिस पे पोलियो को डिफरेंशिएट करते हो फ्रॉम अदर न्यूरोमस्कुलर डिसऑर्डर. दूसरी लेग तो उसकी ठीक होगी, उसको भी उतने डिग्री कंट्रैक्चर में रख के लेबल करेंगे कैसे? आप उसके बोन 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 टू बोन करो, जो बोनी फिक्स बोनी पॉइंट्स है उसकी तरफ आपको उसी तरह पता चलेगा. अच्छा जी, अब आते हैं पोलियो के एज सब्जेक्ट. पोलियो के नाउ पोलियो में
the main thing is the muscle charting. Once you have the muscle charting, आप अगर उसको memorize नहीं कर सकते लिख लें. जब आपने लिख लिया उसको अब अपने इसमें ये नहीं करना कि एक एक individual muscles, इसके groups, ankle के individual, ठीक है? Hip के flexor extensor, abductor adductor, knee के flexor extensor, ankle के individual, inverters, everters, ठीक है? और inverter everter में से भी individual, tip anterior, tip posterior and peroneal, ठीक है? और TA, endoachilles, ये इसके individual और flexor and extensor digital. इसके फुट के आपने और एंकल के इंडिविजुअल करने, बाकी के ग्रोस में करने, ठीक हो गया? अब आपने मसल चार्टिंग कर ली, उसके बाद आपने प्लान करना है. जो प्लान करना है ना, तो प्लान जो है उसके लिए कुछ बेसिक प्रिंसिपल. अब बेसिक प्रिंसिपल एक तो वही है जो कि टेंडन ट्रांसफर के प्रिंसिपल है, कि जो टेंडन आपने ट्रांसफर करने, नंबर वन इट शुड बी पहले एग्निस्ट और एग्निस्ट टू एग्निस्ट, एंटागनिस्ट टू एंटागनिस्ट. नंबर वन, पावर मस्ट नॉट बी लेस देन 4. अगर 3 में तो 2 में चलेगा, क्योंकि जब वो ट्रांसफर करते हैं एक पावर डाउन हो जाएगी. तो ऑलरेडी अगर 3 में है तो एंटी ग्रेविटी इफेक्ट नहीं आएगा, ठीक है? तो मसल चार्टिंग को बताइए. मसल No physical or palpable physical. One contraction जो Grade 0, no power, no. Grade 1, flicker, grade 2, side-to-side movement but not against gravity, grade 3, against gravity but not against resistance, grade 4, against resistance but less than normal, and grade 5 is normal, this number, ठीक है? तो ये हो गया आपकी muscle charting. अच्छा, muscle charting जब होगी तो एक तो हमने पहला principle है कि agonist antagonist, दूसरा principle है कि power जो है होनी चाहिए, तीसरा सप्पल जॉइंट होना चाहिए. जिस जॉइंट के अगेंस्ट आपने वर्क लेना है, अगर वो जॉइंट स्टिफनेस है, स्टिफ है तो उसका कोई फायदा नहीं है. तो जॉइंट शुड बी सप्पल. और तीसरा पेरिटिनॉल का कांसेप्ट है, ठीक है? पेरिटिनॉल शुड बी देयर ताकि उसमें फाइब्रोसिस ना हो बाद में. और इसमें स्प्लिट ट्रांसफर का कांसेप्ट है. पोलियो में स्प्लिट नहीं है, वो सीपी में स्प्लिट है, ठीक है? क्योंकि पोलियो में तो ऑलरेडी मसल आपको पावर ज्यादा चाहिए, उसमें पावर ऑलरेडी ज्यादा होती है, आप इसको कम कर सकते हैं. इसमें स्प्लिट का नहीं, वन मसल पर वन, ठीक है? और एडिक्वेटली एक्सपेंडेबल हो, ये उसको क्या कहते हैं, एक्सकर्शन उसकी नॉर्मल एक्सकर्शन, जिस रोग से गुजरता है उसका भी जी. ये सारे फिक्सर आप. उसके बाद थोड़ी सी बातें, अगर हम फुट एंड एंकल की बात करते हैं, पोलियो में सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो होती है टिबियलिस इंटीरियर का टेंडन, फंक्शन ऑफ द टिबियलिस इंटीरियर, टिप इंटीरियर. जब भी आपको कंफ्यूजन हो टिप इंटीरियर चेक करना, मोस्ट ऑफ द टाइम टिप इंटीरियर एब्सेंट होता है. दिस इज द फर्स्ट स्टैंडर्ड टू टिबियलिस इंटीरियर, ठीक है? ये याद रखना. एंड टिबियलिस इंटीरियर इज बैलेंस्ड विद पेरोनियस लॉन्गस, और टिबियलिस पोस्टीरियर बैलेंस विद पेरोनियस सुपीरियर because of the attachments, ठीक है? इसी तरह concept of anti-gravity muscles, anti-gravity जो है, अल्लाह ताला ने sequence कितना रखा हुआ है, एक पीछे, फिर आगे, फिर पीछे, ठीक है? Gluteus maximus, ठीक है? फिर आगे, forceps और फिर gastrus soleus, तो ये तीनों anti-gravity है. तो anti-gravity का एक concept है कि अगर patient आपका toe walker है और आपको TL करना है तो TL मत करें अगर 3 में से 2 प्रेजेंट ना हो, ठीक है? अगर 3 में से 2 प्रेजेंट, अगर पेशेंट को आजकल होता है कि बड़ा अच्छा कॉम्प्रोमाइज एडजस्टेड चल रहा होता है, हैंड टू नी गेट भी नहीं होता, ठीक है? और अगर आप उसका TL कर देंगे और उसके 3 में से 2 प्रेजेंट नहीं है तो वो हैंड टू नी गेट पे चल रहा, तो आपने क्या हुआ, फायदा किया नुकसान किया? सर ये एक्सक्यूज है, ये दो का एटलीस्ट पावर कितना होना चाहिए सर?
If two out of these three are present, then we can go for T. T A. Otherwise, no. अच्छा जी, अब एक चीज बड़ी समझने वाली है, आपको बुक में कहीं पे भी नहीं मिलेगी ये ना. आपको समझ आ गई ना, तो आपको पोलियो की जितनी भी डिफॉर्मिटीज है ना अगेंस्ट एंकल एंड फुट, समझ आएगा. ये इसमें रे बना रहा हूँ, फर्स्ट रे, ठीक है. तो टिबियलिस इंटीरियर यहाँ लगाओ, फिर ओलियस लॉन्गस यहाँ लगाओ, ठीक है. एक दूसरे को मैंने कहा ना बैलेंस कर रहे हैं. अब मैं कह रहा हूँ ये टिब इंटीरियर चला गया, जो कि चला जाए. अब ये चला गया है तो क्या होगा, अब मैं अगर इसको ड्रॉ करूंगा तो ऑन द पोस्ट पोल ऑफ द एक जॉइंट की डिफॉर्मिटी एक साइड पे, दूसरी जॉइंट की ऑपोजिट डायरेक्शन में, व्हिच इज कॉल्ड ज़िगज़ैग पैटर्न. यहाँ पे जो फर्स्ट क्या होगा ठीक है. और जब हील वेरस में जाएगी, और अगर इसकी पुल जो है अब एक और चीज यहाँ तक समझ आ गई. अब टिप एंटीरियर नहीं है, अब तो इसका मेन फंक्शन क्या है, अब डॉर्सल फ्लेक्शन नहीं है तो उसको ओवरकम करने के लिए जो टो के एक्सटेंसर है वो ओवर ओवरएक्टिव हो गए, जो वो ओवरएक्टिव हो गए तो सारी की सारी टोस को क्या करेगा, फ्लोइंग कर, ठीक है. तो ये बेसिक है. अच्छा, हम जब पोलियो के सर्जन टेंडन ट्रांसफर कर रहे होते हैं तो इसलिए हम क्या करते हैं, जब प्रोनियस लॉन्गस को अगर सिंपल उठाते हैं तो उसकी रिमेनिंग स्टंप को टाई कर देते हैं विद ब्रेवस. क्यों? उसमें टिप इंटीरियर अगर होता है तो वो उसको ऊपर खींच लेगा. अगर टिप इंटीरियर होगा तो फिर अगर हो, अगर नहीं है तो होगा, अगर नहीं है तो नहीं होगा, ठीक है. अच्छा जी, अब ये केवस इस तरह बन गया, केवस बन गया. इस केवस को ठीक करने के लिए हमारा प्रोसीजर क्या है, अगर इससे ठीक नहीं होता तो फिर मल्टीपल ऑस्टियोटॉमी. केवस की जो ऑस्टियोटॉमी है उसको हम कहते हैं जापस ऑस्टियोटॉमी या टार्सो मेटाटार्सल ब्रॉड बेस्ड डॉर्सल क्लोजिंग वेज ऑस्टियोटॉमी. सर आप सर ये नाम जरूरी है याद करने, नाम याद नहीं रहते, मिक्स हो जाते हैं. टार्सो मेटाटार्सल ऑस्टियोटॉमी, सर मेटाटार्सल डॉर्सल क्लोजिंग वेज ऑस्टियोटॉमी, डॉर्सल डॉर्सल बेस्ड क्लोजिंग वेज ऑस्टियोटॉमी. सर इसमें हम ये चीज देखेंगे कि क्या ये हमारे केवस करेक्टेबल है तो हम ऑस्टियोटॉमी ना करें. अगर सबसे पहले आपने देखने नीचे वो स्टैंड आउट कितना होता है आपका फेशिया, अगर स्टैंड आउट बहुत होता है तो मोस्टली उसके फेशिया के कट करने से काफी लायबिलिटी मिलती है. अगर वो स्टैंड आउट नहीं होता फिर भी आपका केवस है, इसका मतलब बोनी प्रिसोर्ड है, ठीक है. केवस होगा जो उसको दबा करना, उसके बाद इस रे को ऊपर उठाने के जो प्रोसीजर है वो है मॉडिफाइड जॉन्स प्रोसीजर. मॉडिफाइड
तो उसमें फिर आप क्या करते हैं बेसिकली इसे तीनों पीसेस तीनों पीसेस यहां पे लगा हुआ है उसको नीचे एक्सटेंसर लॉन्गेस जो कि बेस ऑफ हेड ऑफ द प्रॉक्सिमल फेलेंजियल उठाया और यहां नेक पे लगा दिया और इसकी बेसिस पे इसको ऊपर लिफ्ट किया और इसको टाई डाउन कर दिया टाई ऑन इटसेल्फ इसका बेसिक मकसद क्या है इसको वापस ऊपर लिफ्ट करना तो प्रोसीजर फॉर लिफ्टिंग अप ऑफ द मेटाटार्सल बिकॉज़ ऑफ द एब्सेंस ऑफ टिबियलिस इंटीरियर इज मॉडिफाइड सर इंटर फ्रेंजियल उसमें ऑर्थोडिसिस करेंगे वो तो नहीं नाउ दिस का पार्ट है सर यानी यू नो डिसीज का दोबारा बताइए एमपी के लिए हम क्या कर रहे हैं फॉर मेटाटार्सल ये मैंने बनाया ना इसको ऊपर है इसमें हमने सॉल्व किया टेंडन इसमें डाला ठीक है इसको ऊपर किया और उसी को टाइट करके वापस उसको टेंडन को वापस में स्टेच कर सुराख से निकाला सुराख और ऊपर है टेंडन का सब हेड का सब नेक हेड पे नेक एक्सक्यूज मी सर सर ये किसी एज में कर सकते हैं 3 4 ईयर में इवन जॉन मॉडिफाइड जॉन कर सकते हैं मॉडिफाइड जॉन को तो बहुत छोटा बच्चा नहीं मतलब 6 7 एज में कर सकते हैं अच्छा ये हो गया और इसका इंटर प्लेनियल जॉइंट आपने फ्यूज करना है दिस इज कंप्लीटेड कंप्लीटेड मॉडिफाइड जॉन्स क्या होते हैं इनोडेसिस एंड फ्यूजन ऑफ द इंटर प्लेनियल ठीक है उसके बाद अब आपने देखा है अगर एक पेशेंट आता है जिसकी व्हाइल वॉकिंग हिज फुट गोज इनटू वेलगस equinus and he is up to kya hoga equino mein evo valgus deformity he is not touching the ground okay equino evo valgus deformity theek hai jab valgus deformity hai iska matlab inverter koi nahi hai inverter kaam kar rahe ab inverter pronation usually present hote hain polio usually present isliye to pronated dorsum ye lage hote hain hamare ADC ka ab equinus deformity hai Equinus deformity है, pronated dorsum, ठीक है? अच्छा, ये अब इसको मैं इधर रोक चाहता हूँ ताकि एक थोड़ी सी mistake हम इधर से correct कर लेते हैं जो कि हम सारे करते हैं, अभी भी wards में चल रही होती है। Patient who has cavus, calcaneus and valgus. So equinus के calcaneus? Calcaneus. Cavus, calcaneus and valgus. Cavus calcaneus and valgus okay calcaneo valgus with calcaneus ab isko kya karu ab sir iske paas calcaneus channel isme sab kuch posterior transfer very good ab aapne ye exam mein zarur dekhna hai sab kuch posterior transfer सब कुछ तो इधर हम कह रहे हैं हम करेंगे क्योंकि हम बुक में पता के करेंगे लेकिन एग्जाम में क्या करते हैं कैलकेनियस को आइडेंटिफाई नहीं करते कैलकेनियस डिफॉर्मिटी को आइडेंटिफाई नहीं करते उस वजह से हम एकदम से एक हमारा एक सीगा बना हुआ है प्रोनेटेड डॉर्सल अब जब प्रोनेटेड डॉर्सल लगेगा तो वर्स कर देगा तो वर्स कर देगा तो आपने बहुत ध्यान से पहले देखना है कि पेशेंट आपका एक्वाइनस में है या कैलकेनियस में अगर एक्वाइनस में है तो प्रोनेटेड डॉर्सल अगर कैलकेनियस में तो पेरोनियम प्लस एनी मसल्स व्हिच आर ऑन द रिस्पेक्ट ऑफ फोर टू द पोस्टीरियर शुड बी ट्रांसफर टू द एंडोएचियस सर इसमें अब क्या टीजीएस पोस्टीरियर को भी हम सैक्रिफाइस कर सकते हैं अगर हम सबटेलर को ऑर्थोडीज कर दें सबटेलर को ऑर्थोडीज कर दें और टीजीएस पोस्टीरियर को पीछे लगा दें उसमें आइसोलेटेड सबटेलर को ऑर्थोडीज ना करें यू मेक अ स्टेबल प्लेटफार्म ऑफ द नेक फुट दैट इज ट्रिपल फ्यूजन करके अब ट्रिपल फ्यूजन के दो फायदे होंगे एक तो आपने फुट जो मसल की डिमांड कम होगी जॉइंट्स कम कर दिए प्लस आपका मिड फुट और वो सारा स्टेबल हो जाएगा तीसरा फायदा होगा कि आप वेजेस निकाल के उसको करेक्ट भी कर सकते हैं करेंगे और सारे ऊपर से वेजेस में तो वेजेस से रह ही जाए पोस्टीरियर होगा ही नहीं फुट वेजेस में तो वेजेस से रहेगा और टीबीएस पोस्टीरियर नहीं होगा टीबीएस उससे नहीं है नहीं है वेजेस में हां ना वेजेस में ना मैं एक वैसी सिनेरियो बता रहा हूं कि अगर इस तरह हो तो आपने जॉइंट्स को पहले आप देखेंगे मसल टेंडन आपके पास अवेलेबल कितने हैं जब टेंडन अवेलेबिलिटी कम हो तो फिर आपने जॉइंट के फ्यूजन की तरफ जॉइंट के नंबर को कम करना है और जब जॉइंट का नंबर आप कम कर लेते हैं तो जितने अवेलेबल टेंडन है अकॉर्डिंग आपने ट्रांसफर करना है ठीक है तो इस सिनेरियो में सारे के सारे मसल बैक अच्छा अगर बच्चा है 6-7 साल का है उसमें टेंडन तो ट्रांसफर कर लेंगे लेकिन फ्यूजन तो नहीं करेंगे फ्यूजन नहीं करेंगे
फ्यूजन यही सब सिनेरियो जो अभी कंटिन्यूस फुट का दिया तो ये बड़ा बचा आ जाता है तो उसमें ट्रिपल फ्यूजन भी कर सकते हैं। अच्छा उसमें सर अगर वो तो उसकी फिक्स डिफॉर्मिटीज बाय द टाइम के बन चुकी होंगी तो जब उसको हम अगर प्लांटीग्रेट करेंगे जो भी बोरिंग प्रोसीजर करते तो इंटीग्रली स्किन लॉस नहीं हो जाएगा वहाँ नहीं कैसे स्किन आप वेज भी तो निकालते ना कॉलम शॉर्ट हो उसमें आपने टेबल्स डिफॉर्मिटी के स्टैंडर्ड भी करना है और फिर स्ट्रॉन्गेस्ट क्यों मिडल की रिफॉर्म करना है। ठीक है मिडल की रिफॉर्म लगाते हैं या तीन और देखो मैं सारे आपको सिनेरियो करवाऊंगा आप पहले सुनते जाओ जितना कि मिक्स नॉलेज है। अच्छा जी ये सिनेरियो लेके चलते हैं आगे। एक पेशेंट हु हैज ग्रेड जीरो टेंडोचिलिस ठीक है उसके सारे के सारे इस तरह इक्विनो वेलकस डिफॉर्मिटी है और केलियस डिफॉर्मिटी और केवस डिफॉर्मिटी बट देयर आर नो टेंडन्स अवेलेबल आपने आइडिया सिर्फ हील को ऊपर उठाना ना तो हील को टेंडन तो है नहीं तो फिर आपने वेस्टर्न क्या करेंगे बता ना किस तरह यहाँ पे फिबुला पड़ा हुआ यहाँ पे आपका टेंडोएस्पेस है ठीक है तो आपने क्या किया टेंडोएस्पेस को यहाँ से काट दी और इस स्टंप को फिबुला में से गुजारा और इसको उठा के टाई कर दिया फिबुला फोल्ड करके डिस्टल स्टंप को टेंडोएस्पेस के डिस्टल स्टंप को फिबुला में से गुजारा और उसको उठा के टाई कर दिया हील ऊपर आते फिर भी तो हम इसको अटैच कर सकते हैं इस तरह थोड़ा बहुत कम
उठाएगा पूरी को आइडिया ये कि हर केस में ऑपरेट नहीं करना, ठीक है, तो ये इसलिए इसमें, लेकिन अगर आप इसको कुछ करना चाहिए आप बैंड डायरेक्ट फ्यूजन देखो, जो प्लेन फुट में के साथ प्रॉब्लम क्या होती है कि वो आप उसको ब्रेस में डालते हो ऐसे टॉगल कर जाता है. तो आइडिया ऑफ बैंड डायरेक्ट फ्यूजन इज टू गिव अ स्टेबल प्लेटफॉर्म एंड दैट स्टेबल प्लेटफॉर्म वुड वर्क वेल इन अ आपके पेरोनिक प्रेजेंट होते हैं, पेरोनिक एब्सेंट हो तो थोड़ा सा अनयूजुअल पोलियो बन जाता है. तो इफ द पेरोनिक आर एब्सेंट द फुट गोज इनटू ऑब्वियसली इन वेरस डिफॉर्मिटी एंड व्हिच इज द फोर्स टेकिंग द फुट इन वेरस टिप पोस्टीरियर इज द डिफॉर्मिंग फोर्स. सो द डिफॉर्मिंग फोर्स इज देयर व्हिच इज कॉजिंग डिफॉर्मिटी. सो दैट डिफॉर्मिंग फोर्स नीड टू बी शिफ्टेड टू द एरिया वेयर इट विल वर्क एंड एट द सेम टाइम इट विल improve deformity. तो ये tibialis posterior का काम क्या होता है? Equinus करता है. Equinus करता है. Equinus और varus. तो हम इसको उठा के अगर dorsum पे ले देंगे, dorsum पे ले देंगे, एक तो उसका line of pull change हो जाएगा, तो varus को ठीक कर देगा. दूसरा जो equinus है उसके लिए dorsum. तो इसमें जो आपने करना है, along with standard and all that, modified joints अगर group पड़े, plus इसमें tip posterior आप उठाएंगे साइड से और इधर से इसको पीछे पीछे से आगे थ्रू द टिबियल फिबुला फ्रंट पे लाएंगे और वहां से लाके लगाएंगे ताकि इसका लाइन ऑफ पुल चेंज हो जाए, री रूटिंग हो जाए. And if the tibialis anterior would have been present then, and if the tibialis anterior would have been there, then? If the tibialis anterior ho, the tibialis anterior ko aap shift kar. Simple. Agar tibialis anterior ho, to usko aap shift kar. तो वो आगे आके माइनस करेक्ट करते हैं, ठीक है. उसका मैंने नहीं किया
उसके एक साइड का हुआ ठीक हो गया देखा तुमने काम कर उसका डीएमआर नहीं किया अच्छा जी प्लेनोवेलकस डिफॉर्मिटी नहीं होती है प्लेनोवेलकस आमतौर पर कम अच्छा जी नी पे आमतौर पर आता है फ्लेक्शन कंट्रैक्चर फ्लेक्शन कंट्रैक्चर तो फ्लेक्शन कंट्रैक्चर जो नी का है वो वेरी करता है कितना है इट मे बी 30 डिग्री और मोर देन 30 डिग्री लेट्स टेक इट 30 डिग्री एज अ रेफरेंस ठीक है तो अगर तो वो 30 डिग्री है तो क्या करेंगे 30 डिग्री से मोर है तो क्या करें हालांकि ऊपर वाला तो ईमेल है नहीं तो मैंने दे दिया ये नीचे वाला एम्बेसी ऑफ स्पेन डिप्लोमेट एनक्लेव G5 इस्लामाबाद So your procedure would be अब अगर उसका इल्यूटिबल ट्रैक्ट या इल्यूटिबल ट्रैक्ट जो है ये टाइट है इससे सारी की सारी डिफॉर्मिटी लोअर लिम की अपर बॉडी की बन सकती है लाइक इफ देयर इज टाइट इल्यूटिबल बैंड और ट्रैक्ट there would be valgus deformity of the knee, there would be external rotation deformity of the knee and there would be flexion deformity of the knee. Similarly, on the hip, there would be abduction, flexion, external rotation. Okay? And to compensate that, it would be pelvic obliquity. And the reverse on the spine would be scoliosis. So, A kitna bada ye jo hai, track, ye sari sari deformities ka hai. So, correcting yawns would give you some sort of traction at the knee flexion contraction. ठीक है? अगर उससे contractions आपका release नहीं होता, then you go for supracondylar hyperextension of shoulder. So if the angle is more than 30 degree, फिर क्या करेंगे? सबसे पहले 10 पकड़ लगा के उसको 30 तक लेकर आएंगे बाद में. उसके बाद ये What is the prerequisite? What is the prerequisite for supraclavicular hyperextension osteoarthritis? Sir, hip extensors should be 4, at least 4. Hip extensors and abductors 4, sir. Flexion team on abductors. Hamstrings. At least 2. Hamstring be at least 3 or 3 plus or missing. Hamstrings or hip extensors. Agar hamstrings nahi hai, tab bhi flare hoga na, fir wo kaam zyada kaam nahi karta. The hamstrings should be 3 or more than 3. Achha ji, hyperextension supracondylar osteotomy kaise work karti? वेट बेरिंग है बॉडी की वो उसके इंटीरियरली ट्रांसफर होती है जिसकी वजह से एक्सटेंडेड रहता है सिंपल लॉकिंग वेट लॉक नी लॉक करता व्हाट इज नी लॉकिंग एंड अनलॉकिंग मैकेनिज्म स्पेशल देयर इज इंटरनल रोटेशन ऑफ द कंडाइल ओवर द टिबियल लाइन टू लॉक द इंटरनल रोटेशन ऑफ फीमर ओवर एंड अनलॉकिंग एक्सटर्नल रोटेशन ऑफ फीमर ओवर स्क्रू होम मैकेनिज्म होता है वेरी गुड जो कि एनाटॉमी में आपने पढ़ा था ये सिर्फ आरजे लास्ट में लिखा होता है टीवी नहीं लिखा तो वो पोप्लीटियस के टेंडन से शुरू होता है है ना पीछे खींचता है थोड़ी सी फ्लेक्शन होती है उसके बाद अनलॉक वो रोटेट करता है ऑन इट्स ओन एक्सिस असल लॉक क्या होता है बेसिकली लॉक होते हैं जो कोलैटरल लिगामेंट है ना ये स्क्रू क्या कहते हैं उसमें स्क्रू होम वो ऐसे जो टाइट होता है तो टाइट कोलैटरल टाइट हो जाती है तो लॉक hyperextension would give stability by locking. Sir, question for another one.